टीएफटी डिस्प्ले है ना, जो पूरा ऐसे जा रहा है ना, रेड लाइन हो रहा है, क्या खतरनाक लग रहा है यार। तो गाइस हाथ छोड़ के भी चला तो कुछ नहीं, पूरा आराम से अपने आप भागता है, क्रूज कंट्रोल। गाइस क्रैकल्स क्रैकल्स, दिस बाइक गॉट सम हेवी क्रैकल्स। भाई क्रैकल्स 70 गया, 104। सो दोस्तों यहाँ पे है निंजा 650 अपने साथ, एंड ये है सोहम का, वो मेरा डोमिनार चला रहा है, एंड मैं अभी उसका निंजा का थोड़ा राइड का फास्ट राइड फील लूँगा। एंड ये है आप लोग का इनलाइन 2 पैरेलल ट्विन सिलेंडर वाला बाइक, एंड इस पे लगा है मीव का फुल सिस्टम एग्जॉस्ट, एंड पूरा कॉन्फर्ट है ये गाइस। एंड इसमें यहाँ पे इसने मॉडिफिकेशन में यहाँ पे थोड़ा 2 लाइट्स लगाए हैं, एंड फ्रंट से आप लोग लुक चेक कीजिए भाई, पूरा लाइक एक H2 की तरह लग रहा है भाई, H2 की तरह लग रहा है। इवन इसने यहाँ पे H2 का लोगो लगा दिया, H2 का। अभी चलते हैं इस बाइक का थोड़ा फास्ट फील लेते हैं। एंड अगर आप लोगों ने प्रीवियस ब्लॉग नहीं देखा होगा, देवी द्वारा आए थे हम लोग, तो इधर हम अभी रिटर्न करें, तो मैं सोचा रिटर्न करते वक्त एक इसका राइड का रिव्यू कर दूँ। एंड गाइस इसके पावर फिगर्स के बारे में मुझे एग्जैक्ट पता नहीं, मैं आपको यहाँ पे डिस्प्ले कर दूंगा पावर फिगर्स। इसका चाबी थोड़ा ऐसे मुड़ के खुलता है। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं बाइक पे फाइनली मोटो ब्लॉग पे, अभी स्टार्ट करते हैं। एंड वहाँ पे रिएक्शन देखना बच्चों का। भाई बच्चे लोग सब कुछ भाई सेकेंड गियर का पुल भाई 83 पहुँचा दिया था। इसका रेवरेंस शायद पूरा 10K या 11K तक जाता है। थोड़ा खाली रास्ता देख के भगाएंगे, क्योंकि सिर्फ 650cc बाइक है गाइस। डोमिनार सा बहुत ज़्यादा लाइक पावर है इसमें, लेकिन अगर आप 400cc या ड्यूक 390 जैसे बाइक चलाए होगे तो ये आपके लिए बहुत ईजी होगा, कोई इतना मुश्किल भी नहीं है। थोड़ा पुल ज़्यादा लगेगा आपको, एंड इसका आवाज़ इतना आ रहा होगा, मुझे पता नहीं मेरा लाइक साउंड आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं। तो चलिए आप लोग आवाज़ सुनिए, जहाँ पे थोड़ा मैं धीरे चलाऊँगा, आप लोगों के साथ बातचीत करूँगा। भाई साहब, भाई पूरा 11K तक इसका RPM खींचता है, शायद और भी खींचता है, बट मैं खींचा नहीं, क्योंकि ये रोड थोड़ा आपको पता है 100 के ऊपर जा नहीं सकता, 100 के बिलो ही रहना पड़ेगा, क्योंकि दोनों तरफ गाड़ी आना जाना कर रहा है। लेकिन गाइस इसका आवाज़, मुझे पता नहीं आपको मेरा आवाज़ सुनाई दे रहा नहीं, मैं बहुत तेज़ बोल रहा हूँ ऑलरेडी। थर्ड गियर 140, भाई मेरा बाइक थर्ड गियर 110 जाता है, ये 140 चला जा रहा है भाई। क्या पुल है, मज़ा आया कि नहीं बताओ यार। गाइस क्रैकल्स, दिस बाइक गॉट सम हेवी क्रैकल्स। ये देखिए भाई क्या क्रैकल मार रहा है ये बाइक यार। एंड गाइस आपको इसका सीटिंग पोस्चर के बारे में बताऊं ना भाई, एक लाइक फेयरिंग बाइक होके इसका सीटिंग पोस्चर इतना अच्छा भाई, आप इसके साथ टूर कर सकते हो, सीरियसली बोल रहा हूँ। लाइक कुछ बैक में पेन वगैरह भी नहीं है, आराम पूरा स्मूथ सीटिंग पोस्चर है यार। वरना उस R15 में मैं बैठूंगा मुँह बाइक करके भाई, मेरा लाइक आधा घंटा चलाऊंगा, मेरा कमर दर्द करने लगेगा। आपका ये जो TFT डिस्प्ले मिल रहा है भाई बहुत सेक्सी लग रहा है, इवन एक Z900 के डिस्प्ले जैसा लगता है ये। एंड इसमें शायद कुछ मोड्स वगैरह भी होगा, देखते हैं। जहाँ पे अभी रुकेंगे और एक स्पॉट पे, तो वहाँ पे आप लोग का इसका डिस्प्ले और मोड्स का अगर कुछ होगा तो उससे पूछ के आपको बताऊंगा, मुझे पता नहीं अभी, तो इसलिए मैं कुछ छिड़कने लेकर ये तो लाइक हैजर्ड का स्विच है, ये तो हेडर डिपर हो गया। आई थिंक इसमें कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं दिया है, जितना है इतना ही है। और एक जो लोकेशन जा रहे थे, इसने बोला था आगे एक लेफ्ट में जाना होगा, तो इसलिए मैंने स्लो कर दिया, वरना आगे का रास्ता जैसा था मैं थोड़ा खींच सकता था, बट कोई बात नहीं। इस तरफ भी गैस सीनिक रूट ही है। सो ये जो बाइक है
अपने इस भाई का है बाइकर विद विंग्स, इसका भी एक यूट्यूब चैनल है, तो आप लोग जाके सब्सक्राइब कर देना। अभी तो शायद वीडियोस नहीं डालता, सिर्फ शॉर्ट्स डालता है, तो लेकिन इस बाइक से रिलेटेड अगर आपको शॉर्ट्स देखना हो, इवन इंस्टाग्राम भी बाइकर विद विंग्स है, तो ज़रूर जाके चेकआउट करना गाइस। इसका गियर इतना स्मूथ है कि मैं इसको अगर 6th गियर में भी 60 में चला रहा हूँ ना, पूरा अच्छे से चल रहा है, लाइक कोई दिक्कत नहीं, कोई जर्क नहीं। अगर मैंने अब इसको 5th को कर दिया, ये भी इधर स्मूथ में चलेगा। तो लाइक लो एंड पे भी हाई गियर पे आप लोग आराम से चला सकते हैं इस बाइक को, बहुत स्मूथ है इसका गियर। एंड इंजन तो गाइस कावासाकी है, जापानीज रिफाइनमेंट आप लोग को पता है। तो गाइस हाथ छोड़ के भी चला तो कुछ नहीं, पूरा आराम से अपने आप भागता है, क्रूज कंट्रोल। इसमें भी गाइस परफॉर्मेंस ब्रेक पैड डाला है, शायद EBC का डाला है, तो इसके लिए ब्रेकिंग बहुत अच्छा लग रहा है इस बाइक का। क्या पुल मार रहा है बाइक भाई, मेरा शरीर इस बाइक के साथ खींचा जा रहा है। और भी एंड ये देखिए गाइस, व्यू देखिए आप लोग, एक बार व्यू चेकआउट कीजिए यार महानदी का। सीरियसली बता रहा हूँ, इतना कंफर्टेबल है बैठने में ना, टूरिंग पे आप आराम से इसको ले सकते हैं, पूरा आराम से ले सकते हैं। हाईवे पे अगर कहीं लाइक मैं अगर यहाँ से वाइजैक वगैरह गया 200-300 किलोमीटर एक दिन में आना जाना किया, तो वो भी आराम से हो जाएगा इसके साथ, बहुत जल्दी हो जाएगा। भाई इसका क्रैकल्स, भाई क्रैकल्स। भाई क्या ही तबाही साउंड आ रहा है भाई, लेकिन बहुत थोड़ा कान भी दर्द हो रहा है, सच बता रहा हूँ तो, लेकिन बहुत अच्छा है भाई। पावर के मामले में बाइक बहुत रिफाइंड है एंड एक ऐसे प्राइस पे आता है। अरे ये प्राइस तेरे को कितने का पड़ा था बाइक कितने का पड़ा था? 8.5। तो 8.5 लाख में गाइस ये बाइक मिल रहा है एंड आई थिंक वर्थ इट है पूरा कावासाकी की तरफ से। रिफाइनमेंट भी बहुत अच्छा है। इसमें कुछ एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह है या क्या? ओनली ABS, स्पोर्ट्स मोड, रेन मोड ऐसा कुछ भी नहीं है, पूरा रॉ पावर है गाइस, ओनली ABS के साथ आता है। इसको यहाँ पे फ़ोटो खींचना था इसलिए यहाँ पे इसे रोक दिया। तो चलिए वापस चलते हैं। ये देखिए महानदी, आई होप आप लोग को दिख रहा हो, गोप्रो का एंगल थोड़ा नीचे की तरफ है, आई डोंट नो। देखो इसका फुल परफॉर्मेंस चेक करने के लिए मुझे एक तगड़ा हाईवे चाहिए, वो तो इधर है नहीं, तो मैं पूरा परफॉर्मेंस आप लोगों को नहीं दिखा सकता। बट आप लोगों ने देखा 3rd गियर में 140 आ रहा है, मतलब और थोड़ा खींच सकता था लेकिन स्लो डाउन कर दिया, शायद 150 पार चला जाए। तो सोचिए 450 200 के ऊपर तो आराम से जाएगा ये बाइक। एंड यहाँ का एक बार आप नज़ारा चेक कीजिए यार, कितना ब्यूटीफुल है यार। ऐसे रूट पे जाना और ट्रैवलिंग करना भाई, सुकून बोलते हैं ना, जो दिल को इधर लगता है सुकून, वो मिलता है भाई। तो गाइस कमेंट करके बता आप लोगों को कैसा क्या लग रहा है इस बाइक देख के। एंड इसका आवाज़ न्यू वेगस के साथ इतना लाउड है यार, लेकिन गाइस पता नहीं, मुझे थोड़ा लग रहा है साउंड अच्छा होता है, लेकिन ये जितना लाउड है ना, बहुत लाउड सुनोगे ना कान पे असर पड़ता है, तो थोड़ा बहुत इतना लाउड भी अच्छा नहीं होता, आप लोग को पता ही होगा। बट कभी कभार के लिए ठीक होता है, अगर आप ऐसे बाइक्स रखे हो लाउड वाला, तो इसको लाइक संडे राइड्स वगैरह से शॉर्ट जा रहे हो तभी लगाओ, रेगुलर मत लगाओ, वरना भाई कल को कान में मशीन लग जाएगा। आई होप आप लोग को मेरा आवाज़ सुनाई दे रहा हो, क्योंकि सुनाई ज़रूर देगा क्योंकि मैं बहुत तेज़ बोल रहा हूँ, क्योंकि माइक को मैंने बहुत बगल में रखा है हेलमेट के, तो आवाज़ आ ही जाएगा। लेकिन उसके साथ जो एग्जॉस्ट का ये प्यारा सा नोट रिकॉर्ड कर रहा होगा, इवन विंड ब्लास्ट भी आई डोंट थिंक सो आ रहा होगा, आ भी रहा होगा तो बहुत माइनर होगा इस एग्जॉस्ट के सामने। अरे भाई साला स्वीट वाला क्या कर रहा था भाई। ये रूट भी देखो कितना मस्त है, थोड़ा लाइक जो सरफेस है थोड़ा अनइवन है, अदरवाइज ये रूट बहुत मस्त है। हम यहाँ पे शायद रोक के अभी फ़ोटो शूट करेंगे। भाई क्रैकल, मैं लिटरली कुछ वर्ड्स नहीं इस बाइक के बारे में और क्या बताऊँ यार। मैं इसको ओन नहीं करता तो इसके लाइक ज़्यादातर इसकी चीज़ें जानता नहीं। पावर फिगर्स वगैरह मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को डिस्प्ले कर दिया होगा। एंड 650cc ट्विन पैरेलल सिलेंडर बाइक है,
एंड कावासाकी की तरफ से, इतना ही बता सकता हूँ फ़िलहाल तो। और भाई सीटिंग पोस्चर बहुत अच्छा है भाई, सीटिंग पोस्चर बहुत अच्छा है। एंड टैंक के साथ पूरा जो पैर है ना पूरा चिपक के रह रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो इसलिए पूरा लाइक रोड के साथ चिपक के जा रहा है, कुछ प्रॉब्लम नहीं आ रहा। एंड ब्रेकिंग भी बहुत अच्छा है, इसने अपग्रेड किया है तो ऑब्वियसली बहुत अच्छा लग रहा है। ओ भाई, एंड इसका जो TFT डिस्प्ले है ना, जो पूरा ऐसे जा रहा है ना, रेड लाइन हो रहा है, क्या खतरनाक लग रहा है यार। चलिए थोड़ा सा आगे ओके गाइस, एक चीज़ करते हैं, फर्स्ट और सेकंड और थर्ड तो गाइस छोड़ो, मैंने खींच दिया था इसको 140, थर्ड ऊपर खींच नहीं पाऊंगा। फर्स्ट और सेकंड गियर का एक थोड़ा सा इनिशियल टेस्ट लेते हैं। तो ये रहा फर्स्ट गियर, रोलिंग में करता हूँ। तक लेके गया था इस बार। तो भाई इतना रॉ पावर है इसमें यार, क्या खींच रहा है बाइक। मेरे को लाइक ऐसा लग रहा है अगर मैं इसको हाईवे पे ले लूँगा ना 180-190 में चला दूंगा आराम से। डोमिनर में हार्डली 165 तक ले हूँ आज तक। अदरवाइज इस बाइक को तो इतना कॉन्फिडेंस आ रहा है कि लाइक देखो इतना स्पीड है बट स्पीड पे कंट्रोल है। क्योंकि आप लोग अगर डोमिनर जैसे बाइक चलाए हो तो इसको आराम से चला दोगे, लेकिन डायरेक्ट अगर इनलाइन 4 वगैरह चलाओगे तो आई थिंक ऐसा बाइक से इनलाइन 4 जाओगे ना, अपने लिए बहुत अच्छा है। तो अगर आप एक सुपर बाइक लेने का प्लान कर रहे हो तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा ऐसे लेवल वाइज लेवल जाओ। पहले लाइक 155 या 200 सीसी का एक बिगिनर में सीख ले, उसके बाद डोमिनर या ड्यूक 390 जैसे बाइक्स को चले गए, उसके बाद ये 650 सीसी वाले बाइक्स जो हो गए, उसके बाद सीधा इनलाइन 4 पकड़ लो भाई, आराम से चलाओगे, प्रैक्टिस हो जाएगा पावर टू पावर। कुछ लोग होते हैं भाई देखो डायरेक्ट भी इनलाइन 4 खरीद के चलाते हैं, ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन ज़्यादा टाइम लेता है उसको इनलाइन 4 में अडॉप्ट होने के लिए तो कोई बात नहीं। बट भाई स्किल्स के ऊपर सब कुछ होता है, तो मैं हर वक्त बोलता हूँ स्किल्स होना चाहिए, अदरवाइज बाइक का सीसी मैटर नहीं करता है। ये भी देखो गाइस, पहाड़ को काट दिया एंड ये भी एक टाइप का बहुत अच्छा नज़ारा लग रहा है भाई भाई भाई। अरे यार मेरे को क्यों ऐसा लग रहा है मैं इस लोकेशन में एक बार पहले आया हूँ, आई थिंक स्कूल के दोस्तों के साथ यहाँ पे आया था गाइस। मुझे लग रहा है इस लोकेशन को मैं स्कूल के दोस्तों के साथ आया हूँ। यस आई एम श्योर मैं इस लोकेशन में स्कूल के दोस्तों के साथ हूँ। एंड गाइस एक चीज़ इससे याद आ रहा है, जब यहाँ पे आया था ना मेरी ज़िंदगी का मेरा पहला एक्सीडेंट हो गया था। उस इंसिडेंट में मैं उस वक्त स्कूटी में जा रहा था भाई, और राइडर वगैरह कुछ नहीं था, स्कूल का बच्चा था, 11th या 12th का बात है ये। तो एक बारिश का मौसम था, स्कूटी का टायर स्किड हो गया था, छोटा मोटा एक्सीडेंट हुआ था गाइस, कोई बात नहीं। बट मेरे जो मेरा एक दोस्त था उसका फ़ोन टूट गया था रियलमी का। तो फ्रेंड्स ये जो लोकेशन है चामुंडाई टेम्पल है, चामुंडाई तो चामुंडाई टेम्पल है। तो इस ब्लॉग को हम यहीं तक रखते हैं। अगर आपको निंजा 650 का ये ब्लॉग अच्छा लगा, इसका साउंड वगैरह क्या कैसा लगा तो कमेंट करके बताओ। एंड अगर नए हो चैनल पे तो ज़रूर आके सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट ब्लॉग पे। एंड आप लोग इधर आ सकते हैं, घूम सकते हैं, ये पूरा लोकेशन आप लोग देख सकते हैं, फोटो वगैरह यहाँ पे नीचे ऐसे इस तरफ से जाने का रास्ता है, तो आके घूमना गाइस ज़रूर। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे, साइनिंग ऑफ।